अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं सब। आई होप सब ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी सब ठीक हैं, खैरियत से हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। आज हम बड़ी ही मज़ेदार सी रेसिपी बना रहे हैं, चिकन टिक्का बिरयानी। उसके लिए मैंने 1 kg चिकन ले लिया है और उसमें 2 टेबलस्पून योगर्ट और 2 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड किया है और 2 टेबलस्पून लेमन जूस, हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर और चिकन टिक्का मसाले का हाफ़ पैक। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं तो आप फुल पैक भी ऐड कर सकते हैं और ब्लैक पेपर का फुल टीस्पून। और साथ में इसमें फूड कलर ऐड कर दिया है कलर के लिए और साल्ट ऐड कर दिया है अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और साथ में ही इसमें सब्ज़ धनिया ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्सअप कर लिया है और 1 घंटे के लिए मैं इसे मैरिनेट करने के लिए रख दूँगी। अब एक अलग पैन में 1 घंटा गुजर चुका है। 2 टेबलस्पून इसमें ऑयल लिया पैन में और ये मैं चिकन टिक्का मसाला बना लूँगी बिरयानी के लिए। ये ऑलमोस्ट 20 मिनट्स में रेडी हो गया है मसाला और इसे मैं स्मोक दे दूँगी। और इस पैन को अलग रख दूँगी और एक नए पैन में 4 टेबलस्पून ऑयल लूँगी। ये मैं बिरयानी मसाला रेडी कर रही हूँ। इसके लिए सब ड्राई मसाले ऐड कर दिए, ब्लैक पेपर, बड़ी इलायची, बादियान का फूल, ये सब ऐड कर दिए, काली मिर्च, लौंग और साथ में ही 2 मीडियम साइज़ के अनियन ऐड कर दिए। जैसे ही प्याज थोड़े ब्राउन हुए उसमें 3 से 4 टमाटोज़ ऐड कर दिए और साथ ही मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर दिया 2 टेबलस्पून। और इसमें एक बिरयानी मसाले का पैक, जो पैक 3 से 4 पर्सन के लिए यूज़ होता है, वो ऐड कर दिया है और 2 टेबलस्पून इसमें योगर्ट ऐड करके इसको अच्छे से बना लिया मसाला और इसको अच्छे से रेडी कर लिया। ये बिरयानी मसाला भी हमारा बनके रेडी है। ये देखें। अब एक बड़े बर्तन में, बड़े पैन में मैं बॉइल्ड राइस की एक लेयर लगा लूँगी। राइस की फर्स्ट लेयर रेडी है। अब इस पे मैं बिरयानी मसाला ऐड कर दूंगी। अब मैं एक और राइस की, बॉइल्ड राइस की लेयर दूंगी। और साथ में ही फूड कलर ऐड कर दूंगी। और फूड कलर ऐड करने के बाद इस पे मैं चिकन टिक्का मसाला ऐड कर दूंगी। और इस पॉइंट पर आप बिरयानी मसाला लाजमी ऐड करें। 1 टेबलस्पून इस पे बिरयानी मसाला भी ऐड करें। और लास्ट में मैं इसमें ग्रीन चिल्ली, ग्रीन कोरिएंडर ऐड कर दूंगी और इसे 10 से 15 मिनट्स के लिए दम पे लगा दूंगी। और 1 टेबलस्पून इस पे मैं घी ऐड कर दूंगी। घी ऑप्शनल है। और ये इसको मैंने दम लगाया है 15 मिनट का और 50 मिनट के लिए। उसके बाद ये रेडी हो चुके हैं।
और इसे मैंने डिश आउट कर लिया। बताइएगा रेसिपी कैसी लगी, वीडियो कैसी लगी, हमारा व्लॉग कैसा लगा। दुआओं में याद रखिएगा। एक नए वीडियो में, एक नए व्लॉग में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।